بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين، خصوصا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ينصركم الله فلا غالب لكم، وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ہر قسم کی تعریف، توصیف، کبریائی، بڑائی اس اللہ رب واحد کے لیے جو ہم سب کا تنہا خالق، مالک، مربی اور پالنہار ہے، جس نے مجھے اور آپ کو انسان بنایا، مسلمان بنایا، پھر مسلمان بنایا. اس بات پر غور کیجئے، انسان بنایا، مسلمان بنایا، پھر مسلمان بنایا. اس کی توضیح میں کروں گا انشاءاللہ. بعدہ لکو کا انگن درود و سلام ہو. رحمت کائنات، فخر موجودات، سرور گرامی، امام الانبیاء، محبوب کبریا، سید الاولین والآخرین، سید اولد آدم، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت مطہرہ اور مبارکہ پر، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مختصر سی تعریف اور توصیف کے بعد، حضرات گرامی، میں نے قرآن مجید پارہ نمبر 4، رکو نمبر 8، سورہ آل عمران آیت نمبر 160 نمبر کی آیت پڑھا. آیت ربانی کا سیدھا سادہ ترجمہ ہے، اِن یَنصُرُكُمُ اللَّهُ فَلَا غَالِبَ لَكُمْ، اگر اللہ تمہاری مدد کرنے پر آئے تم پر کوئی غالب آ نہیں سکتا. وَإِن يَخْذُلْكُمْ، اگر وہ تمہیں رسوا کرے، وہ تمہاری مدد چھوڑ دے، فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنصُرُكُمْ مِنْ بَعْدِ، کون ہے اس کے فیصلے کے بعد تمہاری مدد کرے. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، ایمان والے تو ہر حال میں صرف اور صرف اللہ کی ذات پہ بھروسہ کرتے ہیں. حضرات گرامی، یہ آیت ربانی کا سیدھا سادہ ترجمہ. ابتدا کے اندر ہی میں نے کہا اللہ کا شکر ہے اللہ نے انسان بنا. انسان بننا خود ایک کمال ہے. خود قرآن مجید پارہ نمبر، یعنی قرآن مجید کے اندر 114 سورتوں میں ایک سورت کا نام سورہ انسان ہے. پتا ہے آپ کو؟ آپ کو پتا ہے ایک سورت کا نام سورہ انسان ہے؟ ہم لوگ نہیں پڑھتے ہوں، لیکن عرب والے برابر سورت انسان پڑھتے ہیں. کون سی سورت ہے، کوئی بتا سکتا؟ ماشاء اللہ، جزاکم اللہ. سورہ دہر. سورہ دہر کا دوسرا نام سورہ انسان ہے. اللہ نے پہلی آیت کے اندر کہا، هل أتی علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا، کیا انسان کو وہ زمانہ یاد نہیں، کیا انسان اپنے اوقات بھول گیا ہے، کیا انسان کو اپنا ماضی یاد نہیں رہا. لم یکن شیئا مذکورا، قابل ذکر چیز نہیں تھا. اللہ کا شکر ہے نا کہ اللہ نے انسان بنایا، کسی کو ڈاکٹر، کسی کو انجینئر، کسی کو لیکچرر، کسی کو عالم دین، کسی کو تاجر، کچھ بھی اللہ تعالیٰ نے کچھ تو کچھ بنایا نا. اللہ کا شکر. صرف انسان کی حیثیت سے جینا کوئی جینا نہیں. آج ہم سے زیادہ ہمارے بھائی برادران وطن اغیار ہم سے زیادہ ناز و نعم میں ہیں، مال و دولت میں ہیں، کار بنگلے کے مالک ہیں، سارے وسائل کے انبار ان کے پاس ہیں، ہے نا. اللہ تعالیٰ خود قرآن میں کہتا ہے، وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ، جس کی زندگی میں اسلام نہیں یا اسلام چھوڑ کر کوئی اور دین تلاش کرے، فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ، اس کا کوئی عمل قابل قبول نہیں. تو انسان بن کے جینا کوئی گیم. اللہ کا شکر ہے اللہ نے مسلمان بنایا. ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت انسان، مسلمان دنیا میں سب سے زیادہ، تاریخ میں اتنے زیادہ کبھی نہیں تھے. میجورٹی میں، دنیا کے 5 افراد میں سے ہر تیسرا فرد مسلمان ہے.
160 से 170 करोड़ मुसलमान हैं, लेकिन इसके बावजूद हालत क्या है? आंख रोती है मुसलमानों की हालत देखकर, आंख रोती है मुसलमानों की हालत देखकर, दिल कांपता है मुसलमानों की जहालत देखकर, है नहीं? इतने हालात, इतने डंडे पड़ रहे हैं, इतने हमारे मदारिस पर बुलडोजर चल रहे हैं, मसाजिद पे चल रहे हैं, हमारी तहजीब और तमद्दन को मलियामेट किया जा रहा है, क्या कुछ नहीं हो रहा है, लेकिन इसके बावजूद मुसलमान मुसलमान नहीं सब आज भी, है नहीं? आज भी मुसलमान मुसलमान नहीं। इसीलिए मैं क्या बोला, मुसलमान फिर मुसलमान। यूं है इंसानियत की भीड़ में माशाल्लाह फलां साहब फलां साहब फलां साहब माशाल्लाह हाजी साहब नमाजी साहब जकाती साहब सब साहब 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 मिलेंगे आपको, है ना? लेकिन कुरान पढ़ो पता चलता है। कुरान मजीद पारा नंबर 9 सूरह आराफ रुकू नंबर 12 وَلَقَدْ زَرَعْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ تحقیق کے جہنم کے لیے کچھ مخلوق کو ہم نے تیار کر رکھا ہے، کچھ کا تعلق جنوں سے ہے اور کچھ انسانوں میں سے، لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا، دل ہیں سمجھنے سے قاصر، دل ہیں بھائی لیکن حق اور باطل کی تمیز نہیں ہے۔ بزنس کے بڑے بڑے بلڈر ہیں، بڑے بڑے ڈیولپر ہیں، بڑے مائنڈیڈ ہیں، ہے نا؟ बिजनेस का बहुत ज़्यादा ये है। अगर मैं बोलूँ ये ओसीएम का कपड़ा, तो आप बोलेंगे बाबा हम बनारसियों को ये समझा रहे हैं ओसीएम डिगजाम क्या है, बोलते पता नहीं कर्नाटक के कौन से खेड़े से आए, बोलेंगे नहीं बोलेंगे? हाँ, दुनिया के अंदर है लेकिन अपनी आखिरत की फिक्र नहीं है, अपने अंजाम की। मैं खुद कुरान बोल रहा, मैं नहीं बोल रहा हूँ। لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا، دل ہیں سمجھنے سے قاصر، وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا، آنکھیں دیکھنے سے قاصر۔ دنیا کی ہر چیز کو دیکھنے کی سکت ہے جی، اگر نہیں ہے تو حق اور باطل کو نہیں۔ وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا، کان ہیں سننے سے قاصر۔ اللہ کیا کہتے ہیں؟ جو اپنے آنکھ کا، اپنے دل کا، اپنے کان کا مس یوز کرتے ہیں ان کے بارے میں اللہ کیا کہہ رہے ہیں؟ اولائک کل انعام، یہ تو جانور کی طرح ہیں۔ کیا بول رہے ہیں؟ یہ تو جانور کی طرح ہیں۔ بل ہم ازل، بلکہ جانور سے بھی بدتر ہیں۔ اولائک ہم غافلون، یہ اپنے انجام سے غافل ہیں، ہے نا؟ آج کیا ہے مسلمانوں کا حال دیکھیں، دنیا بھی گئی آخرت بھی۔ کتنے مسلمان ایسے ہیں، با مسلمان اللہ اللہ، با برہمن رام رام، اللہ بھی خوش ملا بھی خوش، کتنے ایسے مسلمان نہیں ملیں گے، ہے نا؟ اللہ اکبر، کیا یہ زندگی ہے؟ کیا ایسے مسلمانوں پر جو چونچو بات ہے، چونچو کا مربع ہے، ایسے لوگوں پر اللہ کی رحمت آئے گی؟ اب قرآن کیوں سر؟ دیکھیے اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ہم کو اور آپ کو مسلمان ہی نہیں، اگر سب سے کہا جائے تو سوپر مسلم کہا، یعنی وہ مسلمان جو صرف اور صرف قرآن اور حدیث کو مانتا ہے اللہ کا، یعنی مسلمان پھر مسلمان۔ میں کیوں بولا؟ قرآن کے اندر اللہ کا ایک فرمان ہے، یا ایھا الذین آمنو آمنو، اللہ نے خود کہا ہے، یا ایھا الذین آمنو، اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو، آمینو، دوبارہ ایمان لاؤ، ہے نا؟ مومنوں سے اللہ کہہ رہا ہے ایمان لاؤ۔ ابراہیم مسلمان تھے، اذ قال له ربه اسلم، جب رب نے کہا ابراہیم مسلمان ہو جا، قال اسلمت لرب العالمین، میں رب العالمین کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کرتا ہوں، ہے نا؟ وہ لوگ مسلمان تھے پھر بھی دعا کرتے تھے، ربنا وجعلنا مسلمین لک، ہمارے رب تو ہم کو مسلمان بنا، ومن ذریتنا امتا مسلمۃ لک، ہماری ذریت کو بھی مسلمان بنا۔ مسلمان تھے نا، پھر بھی کیا کہہ رہے ہیں؟ ہاں، ہم کو مسلمان بنا، ہماری آل اولاد کو مسلمان بنا۔ ووصى بها ابراہیم بنیہ و یعقوب، وصیت کی ابراہیم نے اپنے بیٹوں اسماعیل اور اسحاق اور پوتے یعقوب کو، کیا وصیت کی؟ یا بنی ان اللہ اصطفی لکم الدین،
اے میرے بچوں اللہ نے تمہیں خاص دین کے لیے چن لیا ہے, فلا تموتن الا وانتم مسلمون, موت نہ اس حال میں کہ تم مسلمان رہو. یعنی مسلمان ہیں پھر بھی دعا کر رہے ہیں, پھر بھی اپنے بچوں کو وصیت کر رہے ہیں. آج ہم کون سی دنیا میں کہ اہل حدیث ہیں تو بس جنت ہمارے باپ دادا کے میراث ہے؟ دیکھنا نہ پڑے گا کہ بھئی ہم کتنے پرسنٹ میں اہل حدیث ہیں, کتنے پرسنٹ ہم قرآن و حدیث کے اندر دعوے داری میں سچے ہیں. یہ دارالعمل ہے صاحب, یہیں پر جائزہ لینا ہے, یہیں پر اپنی ایمان کی جانکاری لینا ہے, ہے نا. کل پستائیں گے, کہیں گے ربنا ابصرنا وسمعنا, ہمارے رب ہم نے جہنمیوں کی حالت زار کو دیکھا, ان کی چیخ اور پکار کو ہمارے کانوں نے سنا, فرجعنا نعمل صالح, اللہ ہمیں موقع دے دے ہم اچھے کام کر کے آئیں گے. چانس ملے گا؟ نہیں ملے گا, نو چانس, ہے نا. اس لیے غور کیجئے قرآن میں اللہ نے کہا, ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت, ام کنتم شہداء, کیا تم اس وقت گواہ تھے یا حاضر تھے, اذ حضر یعقوب الموت, جب موت کا فرشتہ حضرت یعقوب کے پاس ہے. ایک طرف موت کا فرشتہ ہے, دوسری طرف اولاد یعقوب کھڑی ہے, باپ کی دنیا سے رخصتی کا وقت ہے. ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت اذ قال لبنیہ, جب انہوں نے اپنے بچوں سے کہا, ما تعبدون من بعدی, میرے بیٹوں میرے بعد تم کس کی عبادت کرو گے, بیک زبان ہو کر کے گیارہ کے گیارہ بچوں نے کہا, نعبد الہ کا, ہم آپ کے معبود کی, وہ الہ آبائے کا, آپ کے بڑے بڑکوں کے معبود کی, اسماعیل اور اسحاق کے معبود کی, جو اکیلا رب ہے, الہ واحد, ونحن له مسلمون, اس لیے کہ ہم مسلمان ہیں. یعنی ان کو بھی اپنی اسلام کے سرٹیفکیٹ دینا پڑا. اسی لیے میں نے کہا اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے مجھے اور آپ کو مسلمان بنایا, پھر مسلمان بنایا. اب اس زاویے میں دیکھ لینا کتنے لوگ, میں کسی پر کفر کا فتویٰ یا کسی کو نہیں کہہ رہا ہوں. اب قرآن کی اس آیت پر, جس آیت کو میں نے آج کا عنوان بنایا ہے, اِن یَنصُرکُمُ اللَّهُ فَلَا غَالِبَ لَكُمْ, اللہ تمہاری مدد کرنے پر آئے تم پر غالب کوئی آ نہیں سکتا. کیوں بھائی؟ کیا نماز ہم نہیں پڑھتے, روزہ ہم نہیں رکھتے, حج ہم نہیں کر رہے, زکوٰۃ ہم نہیں دے رہے, رب کے دین کی آبیاری کے لیے ہم کوشش نہیں کر رہے, تن من دھن کی بازی ہم نہیں لگا رہے, میرے اور آپ کے معصوم بچے اپنی نیندوں کو قربان کر کے نماز نہیں پڑھ رہے. ارے ساری وفاداریاں ہم, لیکن پھر بھی ہمارا حال کیا ہے؟ رحمتیں ہیں تیرے اغیار کے کاشانوں پہ, رحمتیں ہیں تیرے اغیار کے کاشانوں پہ, برق گرتی ہے تو بیچارے ان مسلمانوں پہ. مظلوم کون ہے, مجبور کون ہے, مقہور کون ہے, حالات کا مارا ہوا کون ہے, کس کی مسجدوں پہ حملے ہو رہے ہیں, کس کے مدارس پہ بلڈوزر چلا جا رہے ہیں, ارے کس کی تہذیب کو ملیا میٹ کیا جا رہا ہے, کیوں میرے اور آپ کے مستقبل کو داؤں پہ لگایا گیا, کیوں یہ حالات ہے بابا؟ کیا پاپ ہے ہمارا, کیا ہمارا گناہ ہے؟ قرآن سے پوچھو نا, قرآن سے پوچھو. وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ, وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ, نہیں ہے ان کا کوئی جرم, إِلَّا وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَن يُؤْمِنُوا باللہ العزیز الحمید, ان بیچاروں کا ایک ہی پاپ ہے, ان بیچاروں کا ایک ہی قصور ہے. کیا قصور ہے؟ الا ان یؤمنوا, مگر یہ ایمان رکھتے ہیں, باللہ العزیز الحمید, ایک ایسے اللہ پر جو غالب بھی ہے اور تعریفوں کے لائق بھی ہے. یہی ہے جناب. لیکن آج کہاں ہے مسلمانوں کا ایمان؟ مسلمان ہے مشرک, مسلمان ہے بدعتی, مسلمان ہے خرافی, مسلمان ہے رسم و رواج کا عادی, ہے نا. ہم مسلمان ہیں مگر ہم میں مسلمانی نہیں, ہم مسلمان ہیں مگر ہم میں مسلمانی نہیں, گر مسلمان ہیں تو پھر کیوں دین پر چلتے نہیں, باپ دادا ہی کی دولت پر اکڑنا ہے فضول, باپ دادا ہی کی دولت
पर अकड़ना है फजूल, आज दौलत है हमारे पास कल कुछ भी नहीं। क्या है जान मारा, खाली भरम है, हमने ताजमहल बनाया, हमने वो किया, हमने ये किया, है ना, वही है ना, हमने वो किया 800 साल हुकूमत। अरे बाबा, तुम अपने आप को पहले मुसलमान साबित किए क्या, वरना कुरान शाहिद आदल है। कुरान मजीद पारा नंबर 17 सूरह अंबिया, وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْعَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ تَحْقِيقِ हमने जबूर जो पहली आसमानी किताब है, वो मिन बाद जिक्री और उसके बाद वाले जिक्र यानी तौरात इंजील और कुरान के अंदर, अन्नल अर्ज यरिसुहा बेशक इस जमीन के ठेकेदार, इस जमीन के वर्सादार, इस जमीन के पट्टेदार, इस जमीन के हकदार, इबादी सालिहून मेरे सालेह बंदे है। आज सालिहियत है, कुरान गलत नहीं है, मेरे और आपके अमाल गलत है या नहीं। देखिए कुरान कितने वाज़ी अंदाज में कह रहा ना बाबा, इससे वाज़े फरमान और काम मिल सकता है हा? लेकिन इसके बावजूद आज मुसलमान क्या है। वला तहिनु वला तहजनु वअंतुम अलऊन इन कुंतुम मुमिनीन, लोगो दिल छोटा क्यों करते हो, रंजीदा क्यों हो जाते हो, टेंशन क्यों पाल लेते हो। वला तहिनु अपने आप को बुजदिल मत बनाओ, वला तहजनु टेंशन मत लो, व अंतुमुल अअलाउन तुम सर बुलंद रहोगे, इन कुंतुम मोमिनीन अगर तुम मोमिन हो। तो क्या 160 करोड़ में आज कोई ऐसे नहीं है, क्यों बाबा, अगर हम मुसलमान हैं, हम मोमिन हैं, फिर हमको डरने की जरूरत क्या है हा? अभी देखो इतने मुसलमान अब दिख रहे हैं ना, फजर में इतने भी नहीं दिखेंगे, इशा में इतने भी नजर नहीं आएंगे, और जुमा में माशाल्लाह पता नहीं कहां कहां से सब आ जाते हैं, है ना, है या नहीं है। जहर असर बिसर गया, बिसर गया भूल गया, जहर असर बिसर गया मगरिब का कुछ पता नहीं, जहर असर बिसर गया मगरिब का कुछ पता नहीं, ईशा में तो नशे में था और फजर को उठा ले। कहा है मोहतरम, नजर नहीं आने का, नहीं हाजी साहब बहुत टाइड हो गए थे, सिटी चला गए थे, फला जगह चला गए थे, एकदम इतना टाइड क्यों हो गए, कि इबादत से गाफिल हो गए, फर्ज मनसबी से गाफिल हो गए, नमाज से गाफिल हो गए। वरना ये मामलाचिंग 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 जो आज सिलसिला चल पड़ा है ना, क्या है बाबा, कुरान पे गौर करो ना। وقال الله اني معكم, अल्लाह ने कहा मैं तुम्हारे साथ हूं। एक बाप बोले बेटा मैं तेरे साथ हूं, जो करना कर ले। अगर इस इलाके के कारपोरेटर बोले या एमएलए बोले मैं साथ हूं, तो लोग दिन में ही आग लगा देंगे, है नहीं आज हाँ। और रब कह रहा है وقال الله, और अल्लाह ने कहा इन्नी मअकुम मैं तुम्हारे साथ हूं। क्या कर ला रहे, मैं तुम्हारे साथ हूं। कब, लैन अकमतुम सला, अगर तुम नमाज कायम करोगे। आज क्या कर रहे हैं, नमाज कायम कर रहे हैं या पढ़ रहे हैं, पढ़ना अलग है कायम अलग है। पढ़ना कभी आया मन में आया पढ़ लिया, जोर में दिखे, जुमा में दिखे, मगरिब में दिखे, फिर गायब, ये पढ़ना हो गया। कायम पंज वक्ता, देखो अल्लाह ने क्या कहा, मैं तुम्हारे साथ हूं। लैन अकम तुम सला, अगर तुम नमाज कायम करोगे, व आते तुम जका जकात अदा करोगे, व आमन तुम बे रसूली मेरे रसूलों पर ईमान लाओगे, मैं तुम्हारे साथ हूं। अल्लाह के नबी ने भी कहा ना कि मन सल्ला सलातना, मन सल्ला सलातना वस्तकबल क़िबलतना
वो अकल जबीहा तना, जो नमाज पढ़े हमारी नमाज की तरह, जो नमाज पढ़े हमारी नमाज, कहाँ है जी नमाज, कौन सी नमाज है, नबी वाली नमाज है, नमाज इमामी है, नमाज मुफ्ती है, नमाज जमाती है, नमाज बुजुर्गी है ना, आज नबी वाली नमाज कहाँ है? आप देखिए हर 100 मीटर पर देखिए आपको अतराफ का, ईस्ट वेस्ट साउथ नॉर्थ, आप मस्जिदों का हाल देखिए, है कहीं मुसलमान? अरे अल्लाह के नबी कह रहे हैं, बाबा मैं नहीं कह रहा हूं, मन सल्ला सलातना, जो नमाज पढ़े हमारी नमाज की तरह, वस्तकबल क़िबलतना, हमारे क़िबले को अपना क़िबला मान ले, व अकल ज़बीहतना, हमारे ज़बीहे को खा ले, फ़ज़ालिकल मुस्लिम, ये मुसलमान है, ज़िम्मत अल्लाह, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, इसकी जिम्मेदारी अल्लाह ने अपने ऊपर ली है। ला तहकिरु ज़िम्मत अल्लाह, लोगों अल्लाह ने जो जिम्मेदारी अपने ऊपर ली है इसको हकीर मत जानो। लेकिन आज क्या है जो मुसलमान, हाँ हदीस कुदसी है ना, यबनु आदम, यबनु आदम, आदम के बेटे एक काम तू कर, तेरे दो काम मैं बनाऊंगा, यबनु आदम, आदम के बेटे, तफर्रक ले इबादती, मेरी इबादत के लिए अपने आप को फारिग कर दे, थोड़ा सा वक्त निकाल दे, क्या होगा, क्या होगा, थोड़ा टाइम 10 मिनट 15 मिनट निकाल दे दे बाबा। अम्लाउ सादरु का गीना, मैं तेरे सीने को मालदारी से भर भर दूंगा, वह असुद्दु फकरक, तेरे फकर फाका के दरवाजे को क्लोज कर दूंगा, और क्या होना बाबा, अल्लाह मालदार बनाना चाहते हैं, भले बिजनेस कम चले कोई बात नहीं, लेकिन फिर भी गनी रहेंगे। सहाबा किराम के पास कौन सी दौलतें थी, कौन से वसाइल थे, कौन से जराए थे, हर हाल में राजी बराजा हो, दुनिया ही में बैठ के जन्नत का मजा देख, है ना। आज हमारे पास सारे वसाइल हैं, फिर भी देखिए आप बड़े से बड़े आदमी, कैसे हाजी साहब, क्या हाल है, कैसे नहीं नहीं मन साहब बिजनेस डल, अरे जब से ये जीएसटी, जब से ये सरकार आई, नहीं है ना, कुरान में अल्लाह ताला कहते हैं, कुरान में अल्लाह कहते हैं, मा यफअलुल्लाह बिअज़ाबिकुम, अल्लाह तुमको अजाब देके क्या करेगा, मा यफअलुल्लाह बिअज़ाबिकुम, अल्लाह तुमको अजाब देके क्या करेगा, इन शकरतुम, अगर तुम्हारे अंदर शुक्रगुजारी का मादा पैदा हो जाए, आज है शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कोई कहता है फकर से, हाँ अच्छे से अच्छा, सब अमीर गरीब सब नहीं, अब पहले की साल बस चल रही है, चल रही है, चल रही है, ये अल्लाह को ऐदा पसंद नहीं, अल्लाह खुद कहते हैं, देखो मैं और आप इस वक्त अच्छी पोजीशन, फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस है ना जामे तिर्मिजी के अंदर, मन असबहा मिनकुम आमिनन फी सिरबिही, जो आदमी अपनी बीवी बच्चों में सुबह करता है, हालत अमन में करता है, वो सेफ, उसकी बीवी बच्चे सेफ, उसके अड़ोस पड़ोस का माहौल सेफ, बहुत अच्छा माहौल है, टेंशन फ्री माहौल है, अल्हम्दुलिल्लाह, नॉर्थ की बनस्बत साउथ अभी भी बेहतर है ना, नॉर्थ की बनस्बत साउथ अभी भी बेहतर है, अल्हम्दुलिल्लाह। मन असबहा मिनकुम आमिनन फी सिरबिही, जो आदमी अपनी बीवी बच्चों में हालत अमन में सुबह करता है, मुआफन अन जसदिही, जिस्मानी एतबार से सेहत में है, वो कान इंदहु कूत यौमिही, उसके पास एक दिन के खाने का स्टॉक मौजूद है, 3 नेमतें अगर किसी के पास है, बीवी बच्चों में सुबह कर रहा है अमन में, कोई ऐसा बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, जिस्मानी एतबार से सेहत में, वो कान इंदहु कूत यौमी, एक दिन के खाने के स्टॉक मौजूद है, हिजत लहु दुनिया, दुनिया उसको दी गई, बेहजाफी रिहा, सिर्फ दुनिया ही नहीं दी गई, पूरी शान बान के साथ दी गई, ठाट बाट के साथ दी गई,
क्या मेरे और आपके पास इतनी दौलत तो नहीं है, लेकिन इसके बावजूद शुक्र का मानता खत्म। प्यारे नबी सल्लल्लाह, मैं और आप पांच टाइम की नमाज भी ढंग से नहीं पढ़ते, अल्लाह के नबी छः छः सात सात टाइम की नमाज पढ़ते। कभी तहज्जुद की नमाज आपकी मिस हो गई, कभी इशराक की नमाज आपकी मिस हो गई, पूरी पूरी रात इबादत करने वाले। जब अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु तआला ने कहा, या रसूल अल्लाह आप अपने आप पर रहम कीजिए ना, पैरों में वर्म आ गया, रहम कीजिए। क्या कहते, अफ अकुन अब्दन शकूरा या आयशा, आयशा अल्लाह का शुक्र गुजार बंदा ना बनूं। कभी अल्लाह के नबी खाते कभी नहीं खाते, कभी रात भर इबादत करते, फजर पढ़ते, इशराक पढ़ते। अरे बाबा मुझ जैसा अजनबी भी अल्हम्दुलिल्लाह आपके यहाँ जब भी आता है तो माशाल्लाह सुबह कोई हाज साहब चाय पिला रहे हैं, कोई बिस्किट करा रहे हैं, कुछ कुछ ना कुछ। अल्लाह के नबी अपने घर में भी अजनबी हो गए थे। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से आके पूछते, आयशा कुछ है खाने के लिए? कहते, या रसूल अल्लाह ना आपने कुछ लाया है ना किसी ने कुछ भेजा, क्या दूँ? कभी मेरी और आपकी ज़िंदगी में एक दिन भी ऐसा आया, एक दिन कभी ऐसा आया? लेकिन इसके बावजूद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कहते थे, اللهم اقني عذابك يوم تبعث, अल्लाह उस दिन के अजाब से बचा अल्लाह जिस दिन तू लोगों को उठाएगा। कभी याद किया हमने? اللهم حاسبني حسابا يسيرا, अल्लाह हिसाब लेने वाला है, मेरा हिसाब जरा आसान ले लेना। कभी मैंने और आपने फिक्र किया? अरे बाबा आज मुसलमान हम हैं लेकिन इस्लाम की तालीमा से कोसों दूर है। अल्लाह के नबी हमसे कहीं हजार गुना बेहतर थे, फिर भी दुआ करते हैं, अल्लाहुम्म हफ़ज़नी बिल इस्लामी क़ाइमा, अल्लाह मेरी हिफाजत कर इस्लाम के साथ मैं जब खड़ा हूँ। वहफ़ज़नी बिल इस्लामी क़ाइदा, अल्लाह मेरे इस्लाम के साथ मेरी हिफाजत कर जब मैं बैठा रहूँ। अल्लाहुम्म हफ़ज़नी बिल इस्लामी राक़िदा, अल्लाह मेरे इस्लाम के साथ मेरी हिफाजत कर जब मैं सोया हूँ, लेटा भी हूं तो मेरा इस्लाम मेरे साथ रहे, मैं खड़ा भी हूं तो मेरा इस्लाम मेरे साथ रहे, मैं बैठा भी हूं तो इस्लाम रहे। आज लोग, अरे मौलाना मस्जिद वाली बात छोड़ दीजिए, ये बिजनेस की बात है, यहां पर पैसे उसे की बात कीजिए, वो सब हमको मत सिखाइए। कितने लोग ऐसे नहीं कहते हैं, हाँ तो फिर कहां इस्लाम रहा जी, कहां अल्लाह का डर रहा जी? जब हम रब की नहीं मानेंगे, रब हमारी क्यों जी मानेगा? हम रब की नहीं मान रहे, रब हमारी मानेगा? हम रब की नहीं सुन रहे, रब हमारी सुनेगा? वरना कुरान में आज भी वादा है 1400 साल से, कियामत की सुबह तक ये वादा बरकरार है, इन्नल्लाह ला युखलिफुल मीआद। रब की जात वादे से मुकरने वाली जात नहीं है, वो मुझे और आपको लॉलीपॉप नहीं दे रहे हैं कि समझाने के लिए। वअदल्लाहु लजीना आमनु मिनकुम वअमिलुस्सालिहात, अल्लाह ने वादा किया तुम में से जो ईमान वाले हैं, वअमिलुस्सालिहात अच्छे काम करते हैं। क्या वादा किया? हाँ, ईमान और अमल साले अगर है, तीन वादे अल्लाह के। लयस्तखलिफन्नहुम फिल अर्ज़, अल्लाह जमीन में हुक्मरान बनाएगा, किसी पार्टी की जय जय करने की जरूरत नहीं, किसी के सामने मिन्नत और समाजत की जरूरत नहीं, किसी के सामने हाथ फैलाने की जरूरत नहीं, किसी के सामने झुकने की जरूरत नहीं। लयस्तखलिफन्नहुम फिल अर्ज़, जरूर बजरूर जमीन में खलीफा बनाएगा, जिंदगी में ही खलीफा बनाएगा। जैसे तुमसे पहले अरब के बकरियां चराने वालों को अल्लाह ने कैसर और किसरा जैसे हुकूमतों पर आंख में आंख डालकर बात करने की सकत दिया, वो अल्लाह हमारा है। पहला वादा लयस्तखलिफन्नहुम फिल अर्ज़ कमस्तखलफल्लज़ीन, दूसरा वादा वलयुमक्किनन्नलहुम, जरूर बा जरूर तुम्हें ठिकाना देगा, तुम्हें मकान देगा, तुम्हें बसने के, तुम्हें रहने के मौके फराहम करेगा। वलयुमक्किनन्नलहुम दीनहुमुल्लज़ीर्तज़ालहुम, मनपसंद दीन के जरिए
लाख बोले टेररिज्म है फला, अरे कुछ भी अल्लाह कहता है जाली का खोलूम भी अफवाह, अरे इनकी मुंह से निकलने वाली बकवास है जी, बकवास है, बकवास बोलता अल्लाह है ना, जाले कौलो भी अफवाह, ये हमको क्या मिटाएंगे, ये हमको क्या करेंगे। हाँ ये और बात है कि हम खुद अपनी तहजीब, अपने कल्चरल, अपनी बे इतदाली, अपनी बेराह रवि, अपनी बेदीनी, बेदीन बेजारी से मिटी। तो अल्लाह ताला कहते हैं दूसरा वादा, जरूर बा जरूर तुम ही अपने मनपसंद दीन के जरिए मजबूती अता करें। तीसरा वादा, وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا। तीसरा वादा, जरूर बा जरूर, وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ जरूर बा जरूर बदल देंगे, مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ जब इन पर खौफ के बादल मंडला रहे होंगे, अल्लाह खौफ को अमन में बदल देंगे, है ना। हुआ है ऐसा क्या? अब कुरान की वो आयत जो मैंने पहले पढ़ा था ना, इन यंसुरुकुमुल्लाह, अगर अल्लाह तुम्हारी मदद करने पर आए कोई गालिब आने। इब्राहिम अकेले थे, उनके सामने नमरूद की ताकत थी, उनके अफराद खाना थे, गांव वाले थे, बस्ती वाले, मुल्क वाले, सब कुछ थे, क्या करें इब्राहिम का, कुछ बिगाड़ पाए, कुछ बिगाड़ पाए। हाँ अरे वो बेदीन, वो मुलहिद, वो काफिर बाप इब्राहिम का फेंका, फेंक करके कहता है नेम रब रब कहीं इब्राहिम, नेम रब रब कहीं इब्राहिम, इब्राहिम तेरा रब कितना प्यारा है, तेरा रब कितना प्यारा है। अरे आग हरे को जलाती है और तुझे है कि आग ही में फलने फूलने का मौका देता है। उस काफिर बाप को अपनी बेटे की उस मोजिजाना जिंदगी के आग में ऐसे टहल रहे हैं जैसे कोई वृंदावन गार्डन में टहल रहा है, पार्क में घूम रहा है, ऐसे टहल रहे। बेदीन बाप देख करके हैरान है, शस्दर है, कहता है नेमर रब्बू रब्ब के या इब्राहिम, इब्राहिम तेरा रब कितना प्यारा है, क्या वो रब मेरा और आपका नहीं है। हाँ गवर्नमेंट बदल गई है क्या? नहीं, नऊज़ु बिल्लाह, मेरे और आपके आमाल बदले जी, मेरे और आपके अफकार बदले जी, नीयतें बदले जी, तर्ज जिंदगी बदल गया जी। अफसोस है ना, मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश कहाँ हुई? फिरौन के दरबार में, जबकि उसी मूसा की याद में हजारों बनी इसराइल के बच्चों को मरवा डाला ना जी, जालिम इंसान। यूं कत्ल के फिरौन बच्चों के बदनाम ना होता, अफसोस के फिरौन को कॉलेज की ना सूझती, है ना। फानूस बन के जिसकी हिफाजत हवा करें, वो शमा क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करें। हाँ अल्लाह अपने दोस्तों को दुश्मनों के घर में परवरिश का मौका, और खुरसुरे कसस उठाइए बादशाह के दरबार में पले बड़े लेकिन उसके हराम का दूध नहीं पिए बल्कि अपनी माँ की छातियों से दूध उन्होंने पिया। कुरान के अल्फाज ना, वहर्रमना अलैहिल मराज़िअ, मिस्र की सारी औरतों के दूध को हमने अपने नबी पर हराम कर दिया। यानी अल्लाह ने परवरिश भी फरमाया, मूसा की कहां फरमाया? फिरौन के दरबार में। सूरह कसस पढ़िए ना भाई, अल्लाह वो रब मेरा और आपका नहीं है, वो रब मेरा और आपका नहीं है जिसने असहाबे कहफ को, कितने थे असहाबे कहफ? कम से कम 3, ज्यादा ज्यादा 9, इससे ज्यादा नहीं थे। हाँ इससे ज्यादा तो नहीं थे। कितने साल सुलाया अल्लाह ने? قال كم لبستم, कितने दिन जी आराम करते रहे आंख मसलते हुए? لبسنا يوما او بعض يوم, एक दिन या एक दिन का कुछ हिस्सा। अल्लाह ने कहा बाबा कहां कह रहे हो बाप, بل لبستم 300 سنين وزدادوا 9, अरे 300 और ऊपर 9 साल, वो रब मेरा और आपका नहीं है। 309 साल तक अल्लाह ने असहाबे कहफ की हिफाजत की, वो मेरा और आपका रब नहीं है, वो रब मेरा और आपका नहीं है। जब फरिश्तों की एक टीम को भेजा लूत की बस्ती को बर्बाद करने के लिए, उन्होंने कहा, रिपोर्टिंग देते हुए कहा, फमा वजदना गैरा बैतिन मिनल मुस्लिमीन, हम मुसलमानों के एक घर को पाते हैं। क्या कहा उन्होंने? फमा वजदना गैरा बैतिन मिनल मुस्लिमीन, हम मुसलमानों के एक घर को पाते हैं। क्या हुआ? रब ने कहा एक घर की हिफाजत करो, पूरी बस्ती को उलट दो,
वो रब मेरा और आपका नहीं है। हाँ, उसी रब का वादा कुरान में है, इन यंसुरकुमुल्लाह फला गालिब अलैकुम, अगर अल्लाह तुम्हारी मदद करने पर आए तुम पर कोई गालिब आ नहीं सकता। वहीं यखज़ुलकुम, अगर वो तुम्हारी मदद छोड़ दे, फमन ज़ल्लज़ी यंसुरकुम मिन बादी, कौन है जो उसके फैसले के बाद तुम्हारी मदद करे। वअलल्लाह फलयतवक्कलुल मोमिनून, ईमान वाले तो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की ज़ात पर भरोसा कर। इंशाल्लाह फिर कभी मौका मिला इसी आयत का जवाब आइंदा कभी दर्स में देने की कोशिश करूँगा, तो मुख्तसर सा वक्त, क्योंकि मुझे पता नहीं था कि भी कितने लंबा दर्स होता है, बस एक ख्वाहिश थी यहाँ के वालों से हमारी कल्बी लगाव है, मोहब्बत है, तो हमने कहा कि चलो इसीलिए हमने एक मुख्तसर सा दर्स आपकी खिदमत में पेश किया। हम और आप सोच सकते हैं अगर वाकई अल्लाह की मदद चाहते हैं तो हमको अपने आप को इस्लाम नहीं इस्लाम खालिस, कन्नड़ा में जिसको कहते हैं परशुद्धवाद, परशुद्धवाद इस्लाम, इस्लाम खालिस है ना, अगर आज का मुसलमान मुसलमान भर के रहें काबे के रब की कसम है दुनिया की कोई ताकत मेरा और आपका बाल भी भीगा नहीं कर सकती। अल्लाह मुझे और आपको हुस्न अमल की तौफीक दे, अल्लाह मुझे और आपको सही मानों में कुरून उला के मुसलमान हजरत सहाबा जैसा ईमान यकीन और अमल करने के अल्लाह मुझे और आप सबको तौफीक कुली अता फरमाए। अल्लाह ताला मेरे और आपके जो भी नेक इरादे अल्लाह पूरा फरमाए, मेरे और आपकी राह में जो रुकावट अल्लाह दूर फरमाए, अल्लाह रिज़्क़ के दरवाज़े खोल दे, रहमतों के दरवाज़े खोल दे, बरकत आफियत अमन सुकून के दरवाज़े खोल दे। अल्लाह इन हुक्मरानों को जो हम पर हुक्मरानी कर, अल्लाह इनके दिलों को फेर दे, अल्लाह इनके दिलों में मोहब्बत अता फरमा दे, इस्लाम और मुसलमानों के ताल्लुक से हमदर्दी अता फरमा दे। अल्लाह या तो इनको हिदायत दे या फिर तेरे कुदरत का जो फैसला हो सकता है इनके हक में कर दे। अल्लाह तेरे और तेरे नबी के मानने वाले आज मजलूम हैं, मजबूर हैं, मकहूर हैं, अल्लाह नशाने पर हैं, अल्लाह हर शर से हिफाजत फरमा दे, हमारी हिफाजत फरमा, हम सब के माँ बाप की हिफाजत फरमा, हम सब के आल औलाद की हिफाजत फरमा, हमारे रोज़ी रोटियों के ज़राए की हिफाजत फरमा, हमारे मसाजिद की हिफाजत फरमा, हमारे मदारिस की हिफाजत फरमा, हमारे तहजीब और तमद्दुन की हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह मुसलमानों को मुसलमान बनकर जीने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह हमारे जितने साथी हैं अल्लाह हर एक की रोज़ी रोटी में बरकत दे, आल औलाद में बरकत दे, सेहत दे, आफियत दे, अमन दे, सुकून दे। अल्लाह हॉस्पिटल की ज़िंदगी से बचा, हॉस्पिटल के अखराजात से बचा, जो भी बीमार हैं जहाँ भी बीमार अल्लाह शिफा दे, जिनके भी माँ बाप भाई बहनें अजीज़ व अकारिब दोस्त अहबाब बहुत सारे हमारे चाहने वाले जो इस दुनिया में नहीं है, पिछले लॉकडाउन में या उससे पहले ख़बर के आगोश पहुँच गए, अल्लाह उनकी बाल बाल मग़फ़िरत फरमा, करवट करो जन्नत नसीब फरमा, हद नज़र तक अल्लाह उनकी खबरों का शादा फरमा। ज़िंदगी तूने दिया है, इस ज़िंदगी को तेरी बंदगी और वफादारी में गुजारने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हमारी नस्ल नौ की हिफाजत फरमा, ईमान की हिफाजत फरमा, हमको नेक बना, एक बना, हमारे दिलों में मोहब्बत, हमारी सफ़ों में इत्तेहाद पैदा फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका तव्वाबुर रहीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन वलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सुभानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता।